चोरियां इतनी बढ़ गई हैं, चोर पकड़े जाते हैं नहीं। चोरी के बाद सीसीटीवी भी काम नहीं आता। आखिर चोरी से बचें तो बचे कैसे? शटर सिक्योरिटी सायरन, जो आपकी दुकान के शटर पर लगेगा और जैसे ही चोर शटर को तोड़ने की कोशिश करेगा और उसी समय जोर से सायरन बजेगा और आपके फोन पर कॉल और एसएमएस द्वारा अलर्ट आ जाएगा और चोर उसी समय भाग जाएगा। चैन की नींद सोने के लिए और शटर सायरन लगवाने के लिए इस नंबर पर